right now I'm in the immigration office and you have to permit lena chahiye aapko tourism ke liye. I'm going to introduce a person. His name is Tile Wangchu, who helped me while doing all this entire process, and he's a great guy. Yeah, so this is the person who really helped me for this entire process. My name is Tile Wangchu, and from Calcutta and Mumbai, there is my some friends who made video last time also. Today is 13th of February and 14th is, as you know, it's a Valentine's Day for a girl. So you should make our lady happy. So today I made them happy, so I had them. Yeah, thank you very much, and you can talk. Yeah, and he's a great guy. Whenever you're coming to Bhutan, whenever you're visiting immigration office, just talk to him. He's a very nice person. He's definitely going to help you. Yes. Thank you then. I'm so happy. Sorry yaar, thoda sa camera. I'm also used to while doing all this vlogging and all this stuff, but now I'm so happy. Train thoda sa late ho gaya. Hum log ko reach karna tha approx 11:30 ko, and I reached here 12:30. Just 1 hour late, but it's okay, cool though. And I'm loving it. It's my vacation day and I'm so happy. And yes, I did this red highlighter. मुझे इसका वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिला, अदरवाइज मैं डेफिनेटली बनाती. एंड मैं आपको सारा डिटेल्स देने वाली हूँ. जस्ट मैं अभी होटल जाऊँगी. सो यस, सी यू इन द होटल. And अभी हम लोग होटल रीच किए एंड आई वांट टू शो यू माय रूम एंड होटल इज रियली कूल बट थोड़ा सा दूर है और इन द सेंटर ऑफ द मार्केट इट्स नियर द बस स्टेशन तो मेरा तो यही प्लान था कि भाई जितने बजट में मैं ये ट्रिप कर सकूँ उतना ही सही बट यहाँ उतने बजट में बट मुझे होटल्स बहुत अच्छे चाहिए होते हैं एंड वेरी मच ऑब्सेस्ड अबाउट होटल्स मेरा रूम क्लीन होना चाहिए मेरा वॉशरूम अच्छा होना चाहिए सो दिस थिंग्स मैटर्स अ लॉट सो या लेट्स गो एंड आई एम गोइंग टू शो यू माय रूम आई एम सो एक्साइटेड यू नो गाइस आई रियली बिलीव कि ट्रिप्स कर लेना चाहिए व्हाई नॉट ट्रिप्स करना चाहिए सो या लेट्स सी मुझे भूटान की सड़कें बहुत अच्छे लगे यहाँ के रोड्स काफ़ी नीट एंड क्लीन हैं दैट्स द बेस्ट पार्ट अबाउट हिल स्टेशन Let's see view क्या है Wow, the view is super awesome. See, I love hill station, guys. मुझे कोई sea beach और hill station के बारे में बोल दे I will go for hill station definitely. So happy, I'm so excited to explore Bhutan. अभी we are right now Phuentsholing में है and हमारे इस होटल के पास bus stand है so that is why. But we are not sure हम लोग independently travel करेंगे या फिर हम लोग कोई car भी book कर सकते हैं let's see क्या होता है but right now I'm too hungry and I need a shower I need to freshen up. So see you soon. मैं फ्रेश हो जाती हूँ लंच करती हूँ बाय फिर जस्ट
मैं फ्रेशन अप हो गई हूँ एंड नाउ आई एम रियली फीलिंग वेरी वेरी फ्रेश बट आई एम स्टिल हंग्री. फुंशोलिंग में अगर आप आते हो देन यू कैन बुक दिस होटल बाई यूजिंग मेक माई ट्रिप. आपको वहाँ पे उन लोग कूपन आई थिंक या डिस्काउंट ऑफर्स भी देंगे एंड थोड़ा सा दूर है मेन मार्केट से बट इट्स वर्थ इट. इट्स डेफिनेटली वर्थ इट. यस वी ऑर्डर्ड फ्राइड राइस चिली चिकन एंड फिर भी मेरे फ्रेंड को उससे दिल नहीं भरा सो ऑर्डर्ड बटर चिकन मसाला. बट आई एम ओके वाइल ट्रैवलिंग आई रियली फील लाइक कि लाइट खाना चाहिए. अगर आप लाइट नहीं खाते हो हू नोस अगर तबीयत खराब हो गया सो आई रियली डोंट लाइक टू टेक ए चांस एंड यस आई एम सो टायर्ड. I'm tired guys and I'm loving this my new camera. You know I just purchased this new camera. I'm going to put it in my description box which camera I'm using. This is just recently I purchased it for this trip vlogging ke liye photo ke liye mera iPhone hai. Bhutan. So yes I'm ready to explore Bhutan. Phuentsholing that is Phuentsholing and yahan pe kuch khas ghumne layak hai nahi. But there are few places jo aaj evening and kal morning mein I'm going to cover up before leaving for Thimphu. Mujhe highlights bahut acha lagta hai to main jab global hair color kar rahi thi by that time I felt like to do highlight. Aur mujhe highlight karna seriously bahut acha lagta hai. I still remember during my college first year or second year yeah graduation second year I highlighted my hair isi tarike se रेड बट वो और भी ज़्यादा रेड था बट आई थिंक दिस रेड इज रियली डिसेंट राइट. सो मेरी फ्रेंड रेडी हो रही है और उसके रेडी होने तक आई एम गोइंग टू शेयर विद यू फ्यू एक्सपीरियंस कि मैं यहाँ पे कैसे आई और आप अगर यहाँ पे आना चाहो भूटान में तो आप क्या क्या यू नो वट आर द थिंग्स विच यू कैन फॉलो एंड आप क्या रूट करना चाहोगे प्रेफर. सो यस मैं यहाँ पे कैसे आई जबकि मैंने यहाँ पे अपने फ्रेंड के साथ ये ट्रिप इंडिपेंडेंटली प्लान किया है और मुझे यहाँ पे ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना था क्योंकि आप अगर ट्रैवल एजेंसी का हेल्प लो देन दैट विल बी कॉस्ट अराउंड 50,000 मोर देन 30,000 इट विल जस्ट एक्सीड द लिमिट. सो अगर आप अपने फ्रेंड के साथ इंडिपेंडेंटली आना चाहते हो इंडिपेंडेंटली ट्रैवल करना चाहते हो भूटान तो मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूँगी कम वाया ट्रेन. आप कोलकाता से कांचनकन्या का ट्रेन ले सकते हो जो कि मैंने लिया है और द ट्रेन फेयर इज़ रियली रियली रीजनेबल. आप एसी वन टायर फर्स्ट टायर आई थिंक थ्री टायर होता है थ्री टायर टू टायर एंड देन फर्स्ट क्लास. तो मैंने एसी टू टायर का लिया एंड इट कॉस्ट अराउंड 1500 एंड एवरीथिंग वॉज रियली नाइस. जर्नी काफ़ी अच्छा है टाइमिंग बहुत अच्छा होता है. 8:20 का ट्रेन था एंड 8:30 तक ट्रेन ने डिपार्चर किया एंड हम लोग हाशी मारा मतलब कांचनकन्या से जब आप कोलकाता से कोई भी ट्रेन लोगे तो वो हाशी मारा आएगा दैट इज़ द स्टेशन वेर यू हैव टू रीच एंड हम लोग यहाँ रीच किए थे अराउंड 12:30 तो ट्रेन आई थिंक 1 to 1.5 hours तक लेट था एंड फिर हम लोगों ने हम लोग जब ट्रेन से उतरे तब आप लोग भी देखना कि बहुत लोग आएंगे एंड दे विल सजेस्ट यू टू हायर अ कैब एंड दे विल चार्ज यू 500 ताकि आप हाशीमारा से जायगांव जा सके क्योंकि आपको हाशीमारा से जायगांव आना पड़ेगा. तो ऑटो में हम लोग जब आए तो द ड्राइवर सीट 40 rupees नो फर्स्ट हम लोग एक ऑटो वाले ने कहा कि रिजर्व करके जाना है एंड 250 rupees तो 500 कैब का था ऑटो फर्स्ट 250. फिर हमने सोचा कि नहीं चलो और दूसरा ऑटो ट्राई करते हैं. फिर हमने जब दूसरा ऑटो ट्राई किया देन दैट पर्सन वॉज वेरी जेनरस एंड ही सेड कि 40 rupees पर पर्सन. आई थिंक द ड्राइवर वॉज रियली नाइस. फिर हम लोग जायगांव पहुँचे फिर वहाँ से आपको वॉक करके भूटान गेट क्रॉस करना है एंड दिस पीपल आर वेरी नाइस. फिर हम लोग वॉक करके गए जस्ट 5 minutes वॉक नथिंग मोर देन दैट. आपको 5 minutes वॉक करना है
by after crossing the Bhutan gate and फिर आप immigration center में पहुँचते हो. वहाँ पर क्या होता है, immigration center में I met a guy. He was so generous, he was so genuine. उसने मुझे help किया and उसने पूरा process में मुझे help कर दिया without any hassle and he did not even charge us anything. तो हम लोग को वो इंसान बहुत अच्छा लगा and we gave him around 200 rupees because he helped us. And in fact वो जबकि हमारे luggage लाने में भी hotel तक help किया as in Phuentsholing जिस hotel में रुके, hotel का नाम ही है actually hotel for drooling and but yes, right now I'm going outside. Let's see evening mein kya hota hai because I was so tired. To hum log dopahar, mera to bahut ichha tha dopahar mein jane ka, afternoon and evening, early evening walk ke liye and to explore Phuentsholing, but main nahi ja paayi. But yes, now I will go and yeah, dekhti hu. अगर आज नहीं हो पाता है तो वी विल हैव डिनर. एंड मैंने यहाँ सुना है वाइन एंड अल्कोहल बहुत सस्ते में मिलता है यहाँ पे, तो आई वांट टू एक्सप्लोर दैट पार्ट आल्सो. यस, लेट्स गो. सो यस, राइट नाउ मैं भूटान के एक स्टोर में आई हुई हूँ एंड दिस स्टोर इज सुपर क्यूट एंड यहाँ के हर एक स्टोर काफ़ी ज़्यादा क्यूट है. आई लाइक इट. You have really nice cookies collection. Show the down cookies. Oh, cookies. Oh, some nut cookies. Ooh, that's crazy good. This one is. सो यस, मैंने यहाँ से कुछ वंडरफुल कुकीज़ लिया है एंड दी चॉकलेट का कलेक्शन कुछ खास नहीं है, इंडियन नॉर्मल स्टोर में जैसे होते हैं वैसे ही है. एंड यस, लेट्स सी, बाकी स्टोर्स भी एक्सप्लोर करना है मुझे. एंड इसके ठीक ऑपोजिट में, मेरे ऑपोजिट में एक मॉनेस्ट्री है, मुझे वहाँ पर भी जाना है. आई एम गोइंग टू शो यू राइट नाउ. सो यस, कैन यू सी इट? या, दिस इज द मॉनेस्ट्री. So yes guys, right now I'm walking down the street. फाइनली मुझे एक रेस्टोरेंट मिला आफ्टर 10 PM. तो बेसिकली यहाँ पे सारे जितने सारे रेस्टोरेंट्स होते हैं वो क्लोज हो जाता है बाय 8 to 8:30. बट एट सम पॉइंट अगर आप लोग को लगे कि हाँ चलो यू आर गेटिंग लेट और आपको बाहर कहीं खाना है, सो यू कैन डेफिनेटली कम इन टू दिस रेस्टोरेंट. आई एम गोइंग टू इंट्रोड्यूस हर. हाय, माय नेम इज माया एंड आई एम ओनर ऑफ दिस रेस्टोरेंट एंड माय रेस्टोरेंट नेम इज ड्रिजंग. Drizang means good scent in our language. Thank you. Good morning guys. Right now I'm feeling very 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 fresh and the weather outside is really really bahut hi zyada acha hai and hum log aaj थिम्पू जाने वाले. राइट, सो मैं कल का एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ. कल रात को वी हैड डिनर एट 10 PM एंड मैं आपको बता दूँ, आप भूटान आ रहे हो अगर तो यहाँ पे जितने सारे अच्छे रेस्टोरेंट्स कैफेज जो भी है वो 8 to 8:30 PM के अंदर बंद हो जाता है. सो व्हाट यू हैव टू डू, आपको अगर अच्छी जगह पे डिनर करना है तो बहुत जल्दी करना पड़ेगा 8 to 8:30 के अंदर. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कल लकीली हम लोग को एक रेस्टोरेंट मिल गया
और वो वही सिर्फ एक रेस्टोरेंट है फुंसोलिंग में जो अराउंड 10 PM तक ओपन रहता है एंड द ओनर इज़ टू गुड. वहाँ का खाना भी बहुत अच्छा था. सो यस, अगर आप लेट डिनर करते हो लाइक मी तो आप वहाँ जा सकते हो. द पीपल जो लोग सपोज बार में आफ्टर गेटिंग ड्रंक दे डोंट डू एनी बदतमीजी. दे आर सो वेल मैनर्ड, दे आर सो कूल टेम्पर्ड कि यहाँ पे आई थिंक यहाँ पे क्राइम ही नहीं होता होगा यार. यहाँ पे सिग्नल्स नहीं है. पहली बात तो ये है जो सबसे मुझे इंटरेस्टिंग लगा इसमें, जब कल घूमने गई थी इवनिंग टाइम में, आई सॉ वन क्यूट कैफ़े. आई लव टू एक्सप्लोर कैफेज. तो ये फुंसोलिंग में एक क्यूट सा कैफ़े है एंड मुझे वहाँ भी जाना है. सो आई डिसाइडेड लास्ट नाइट कि मुझे वहीं पे जाके ब्रेकफास्ट करना है. लेट्स गो, बाय बाय. नाउ मैं रेडी हो गई हूँ एंड आई एम गोइंग टू डू माई ब्रेकफास्ट. बट बिफोर देन दैट मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करना चाहती हूँ कि मैं कैसे कॉस्मेटिक्स लेती हूँ. दो सिंस आई एम अ ब्यूटी इन्फ्लुएंसर एंड अ ब्यूटी ब्लॉगर, तो मुझे ये शेयर करना है कि मैं कितना मेकअप, क्योंकि लोगों को यूजुअली पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि जिन लोग सजते हैं, जिन लोगों को मेकअप करना अच्छा लगता है, कॉस्मेटिक्स पसंद है, दे कैरी अ हेल लॉट ऑफ स्टफ़. और जो थोड़ा भी हम लोग कैरी कर लेते हैं वो भी उन लोग के लिए लगता है ओ माय गॉड इतना क्यों कैरी करते ये लोग. ऐसा नहीं होता यार, हम लोग बहुत बेसिक चीज़ें कैरी करते हैं जिनको मेकअप करना पसंद है. एंड आई एम प्रीटी मच श्योर कि मेरे जितने सारे व्यूअर्स हैं जिनको मेकअप करना पसंद है, आई एम श्योर उनको भी ये समझ में आएगा. These things are so important. So this is the things which I'm carrying. Highlighter, this contour, blush मैं दो ली हूँ. And उसके बाद this brushes are very important. Beauty blender. Sorry, it's dirty. BB cream. जब suppose if while I'm traveling, I love to use Pond's BB cream. मुझे लगता है it's very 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 easy. और इट जस्ट गिव्स यू अ फाइन फिनिश. सो यस, अगर आप लोग ट्रैवल करते हो यू कैन ऑप्ट फॉर दिस पॉन्स बीबी क्रीम. फिट मी दिस एंड वेट एंड वाइल्ड एंड ओप्स या वेट एंड वाइल्ड. आई लाइक दिस वन ऑल्सो. वेट एंड वाइल्ड का मैंने एक ही पैलेट कैरी किया है, मुझे ज़्यादा पैलेट कैरी करना अच्छा नहीं लगता है. एंड दिस आर द फ्यू लिपस्टिक्स एंड राइट नाउ yeah this is the one, pretty please MNU 50. This will give you a very plum look. And yes, yahan pe mere kuch sheet mask hai which I can't do without it. Aur ek hai foundation, suppose mujhe agar zarurat pada to definitely this Nykaa foundation. And then सेटिंग स्प्रे इज़ अ मस्ट. सो मैंने रिसेंटली परचेज किया दिस वन फेसेस कैनेडा का सेटिंग स्प्रे फ्रॉम नायका. 14 December में दे वर गिविंग सम गुड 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 डिस्काउंट्स, तो मैंने वो परचेज किया है. कंसीलर मैंने ये भी उसी में मैंने आई परचेज द जो सेल चल रहा था फॉर वैलेंटाइंस डे. एंड यहाँ पे I purchased this one. This is a very good pair. So yes, this is मुझे Wet n Wild के brushes भी काफ़ी अच्छे लगते हैं. I really like it. This is the fan brush. एक आई शेडो. आई शेडो के लिए मैंने दो ही लिया है. एंड दिस आर द बेसिक ब्यूटी ब्रशेज विच यू कैन परचेज फ्रॉम Amazon और फ्रॉम Nykaa. Yes, this is it. And yes, अगर आपको wine पसंद है so you can have this, you can try this wine. मैंने अभी तक try नहीं किया है. So last night I bought this one. This one is peach wine, Zoom Zin. Yeah, और इसमें it's 750 ml. Just a second, yeah. This is 12% and this is 750 ml. And this, और इसका price भी काफ़ी कम है. I think मैंने दो wine लिया है. This one is also 750 ml. This is red wine. Wine मेरी sister ने recommend किया था and कुछ महीने पहले I think last year she came and visited. So अगर आप यहाँ आते हो भूटान में और अगर आपको liquor shop में जाना होगा, if you like
to taste wine, then I will suggest that you have 8 to 8:30 ke andar liquor shop bhi band ho jata hai. And by any mistake, aapko raat mein chahiye till 10 p.m. kuch kuch wine shops khule rehte. So you can try the 2 to 3 wine shops khule rehte till 10 p.m. वो होता है भूटान का जो गेट है जो मेन एंट्रेंस गेट है उसके पास सो यू कैन गो एंड परचेज वाइन एंड यस आई एम गेटिंग लेट फॉर माय ब्रेकफास्ट लेट्स गो गाइस या सो राइट नाउ मैं अभी जो फुंसोलिंग का मेन मार्केट है उस एरिया में आई हूँ एंड जिस कैफे के बारे में आई वाज टॉकिंग मैं वहीं जा रही हूँ राइट नाउ ओके So can you see, ये गाड़ी स्टॉप हो जाता है द मोमेंट हम लोग रोड क्रॉस करते हैं तो द मोमेंट आप ज़ेब्रा क्रॉसिंग ज़ेब्रा क्रॉस यूज करोगे देन गाड़ी ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगा सो दिस इज द कैफे Isn't it super cute? I like it. Upstairs? Show you the cafe. I'm gonna try it. Wow, this one. My crew. And all this stuff. They do have great collections. The king and the queen. Nice. Cool. Upstairs. Look at the view. I am loving this view. And yes, today is 14th Feb, so I decided कि मुझे एक अच्छे से कैफे में आना चाहिए ना अच्छे से कैफे में मुझे ब्रेकफास्ट भी करना चाहिए. I ordered ham and bacon sandwich and this is the macaron. I'll have this one. Macaron. Yes. And this food custard. हमने चेकआउट कर लिया है फ्रॉम द होटल एंड आई एम गोइंग टूवर्ड्स थिम्पू यस सो मेरा प्लान है कि थिम्पू में दो दिन रुकना है एंड मुझे प्रॉपर नॉलेज नहीं था सो वी डिड अ बिग मिस्टेक तो वो मैं आप लोगों को भी बताना चाहती हूँ कि इफ़ यू आर प्लानिंग टू कम एंड विजिट भूटान आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि फर्स्ट आप थिम्पू में जाते हो आप एक तो इमिग्रेशन से आप एक परमिट लेते हो टूरिस्ट का फिर आप जब थिम्पू में जाओगे फिर आपको पुनाखा के लिए परमिट लेना है सो योर प्लान शुड बी लाइक दिस दैट फर्स्ट थिम्पू देन पुनाखा एंड देन पारो एंड आई डिड अ ब्लंडर क्योंकि नॉट अ ब्लंडर एक्चुअली नॉलेज नहीं था बट इट्स ओके कूल अ गाय जिनका या there's a person, a very generous person. His name is Kenley. I'm going to introduce him after some time. Now he's driving. So yes, the thing is, he told us कि हमें थिम्पू जाना है. थिम्पू से हमें रूट परमिट लेना है टूरिस्ट का for पुनाखा. तो अभी आई डोंट नो मैंने मेक माई ट्रिप में सारे होटल का बुकिंग किया था एंड मैंने ऑलरेडी पारो में फॉर टू डेज आई बुक्ड होटल एंड आई पेड इट फिर मैंने पुनाखा में भी आई बुक्ड होटल आई पेड इट अब आई डोंट नो कैसे क्या होगा बट लेट्स सी कुछ अरेंजमेंट अगर किया जाए डेट्स अगर रिशेड्यूल किया जाए सो इट विल बी अ ग्रेट थिंग 15 February टुडे 2020 एंड वेदर काफ़ी सूदिंग है ऐसा भी नहीं बहुत ज़्यादा ठंड है शायद होगा थिम्पू और पारो में जाने के बाद बट फुंसोलिंग में उतना नहीं है